हमीरपुर जनपद से इस वक्त की बड़ी खबर। ड्यूटी पर गाड़ी में सो जाती है हमीरपुर पुलिस। पीआरबी 1031 पर तैनात दरोगा गाड़ी में सो रहा। वीडियो हुआ वायरल। बुंदेलखंड हाईवे पर दरोगा विष्णु शर्मा ड्यूटी पर सोए। पीआरबी 1031 पर तैनात दरोगा गाड़ी में सो रहे। गाड़ी साइड में लगाकर सोने का वीडियो हुआ वायरल। बुंदेलखंड हाईवे पर दरोगा विष्णु शर्मा ड्यूटी पर सोए। मुस्कुरा थाना इलाके के बुंदेलखंड हाईवे का है पूरा मामला। पीआरबी 1031 पर तैनात दरोगा गाड़ी में सो रहा। मुस्कुरा थाना का है पूरा मामला। हमीरपुर जनपद से ब्यूरो चीफ अमित कुमार की रिपोर्ट।